Hello students, and in the today's video we'll basically learn the series of 9. So in the today's video we'll basically see there is 3 cases, and in 3 cases one case is basically equal to 9s. In the second case, as you can see on the board, there is a higher digit with 9s, higher of 9s, and in the third case there is a lower of 9s. So basically in the 3 cases, how can we get the answer? In 3 of cases, how can we solve this question? So hello friends and students, welcome back to my channel. My name is Khushbu Jain and Vedic Maths Mastery is my channel name. So in the today's video, I just basically want to announce a one very important thing to you. But in the video, we'll basically start and learn how the 3 of cases we can get the answer in just 5 seconds and can solve these questions. This is a series of 9. If you want to learn each and every part of series of 9, and if you want to basically revision of series of 9, so you can check out my video. I will just give the link button in my I button, so you can check out the video. I already made the video of series of 9 and I have done so many questions on the same topic, so you can check out. So just move to these cases, how basically it will work. So in these cases, the first case is basically, as you can see here, the equal of 9s, means digits are same, 3 of digits and 3 of 9s, the same equals of 9s. So how basically it works? See, the question is basically 654 into 999. So what will I do? Basically, I just minus 1 in the above digit. So I will just write down 653. So 653 I will just write down in the left hand side part. So left hand side part ka jo aapka section hai wo aapka complete ho gaya. Aapko sirf upar ke digit mein se minus 1 karna hai. To jo aapka answer aaya hai yahan par, aap dekh sakte hai ki 653 aapka answer aaya hai. So what will you do? You will just subtract 653 from 999. To easy way ye hota hai ki main hamesha isko yahan likh leti hu ki 653 main yahan likhungi, to it will be easy to subtract. So see, 9 minus 6, it will become basically 3. Same 9 minus 5 is 4. 9 minus 3, it will 6. So see, this is the answer in just a 5 seconds. So these are cases, and above these cases, aap किसी भी तरह के 9 के कोई भी आपके क्वेश्चंस आते हैं, आप उसको सॉल्व कर सकते हैं. इससे अबव कुछ नहीं है 9 सीरीज में. आपको किसी भी टाइप का कोई भी 9 सीरीज का क्वेश्चन आता है इन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, और आपके जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं अगर आप क्लासेस में पढ़ रहे हैं 8th 9th 10th में, तो ईजिली आप उसको सॉल्व कर सकते हैं. सो मूव टू सेकेंड पार्ट. अब आप देखिए इसको और बहुत अच्छे से कंसनट्रेशन से देखिएगा. ये तीनों पार्ट आपको बहुत चुटकियों में वैदिक मैथ सिखा सकता है. इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको यहाँ पर हाइयर डिजिट ऑफ 9 है. तो हाइयर डिजिट ऑफ 9 में सी आपको क्या करना है, सिंपल एक स्टेप आपको करना है. आप एक स्टेप क्या करेंगे, यहाँ पर जो ये 45 है ना, इसके यहाँ बराबर में आप 0 पुट करेंगे, तो ये आपकी इक्वल डिजिट बन जाएगी. सी आई विल जस्ट पुट 0 और मेरा ये इक्वल बैलेंस बन गया. तो वॉट विल आई डू, आई जस्ट सब्ट्रैक्ट 1 फ्रॉम 45, सो आई विल गेट बेसिकली 0 4 6 सॉरी 4 4. Why I will just write 0, क्योंकि बच्चे confuse करते हैं कि जब भी हम यहाँ पे 999 में से मैं minus करूँगी ना, तो मैं 44 को minus कर देती हूँ. Students क्या करते हैं, 44 को minus कर देते हैं, तो मुझे उन्हें correct करना पड़ता है कि आपका यहाँ 045 था, आपने minus 1 करा, तो 044 आप लिखो, ताकि आप यहाँ पे भी 044 लिख सको, नहीं तो वो गड़बड़ हो जाएगा आपका. समटाइम बच्चे स्टूडेंट्स बहुत सारे कन्फ्यूज हो जाते हैं, तो सिंपली आई विल जस्ट राइट डाउन 044, बिकॉज लेफ्ट हैंड साइड पार्ट जो आपका है वो सेक्शन कंप्लीट हो गया. 044 माइनस करेंगे आप, सिंपली आपको क्या करना है, आप देख सकते हो यहाँ पे 9 में से 0 9 और 9 में से 4 गए 5, 9 में से 4 गए 5. सो दिस इज द आंसर, दिस इज द आंसर, एंड यू गॉट द आंसर 44955. You can write down like this 44955 and simply you got the answer within 2 seconds. अब move to third case. ये बहुत important case है, ये generally बहुत ज़्यादा cases आते हैं इस type से, कि इसमें क्या करना है, इसमें आपको एक अलग तरह का pattern follow करना है. Simply आपको पता है कि 99 आपका 100 के nearest है. अगर यहाँ पे 3 9s आते और ऊपर की digit भी 4 होती, तो वो 1000 के nearest होता.
आपको करना क्या है, सिंपली आप देख सकते हो ये 99 है, ये 100 के नियरेस्ट है. तो व्हाट विल आई डू, सिंपली आई विल जस्ट राइट डाउन 100 माइनस 1. इफ आई राइट 100 माइनस 1 इंस्टेड ऑफ राइट 99, तो व्हाट विल आई डू, सिंपली आप देख सकते हो मैं इसको यहाँ लिख कर दे रही हूँ 654 और 100 माइनस 1. तो व्हाट विल आई डू, आई विल जस्ट मल्टीप्लाई दीज टू डिजिट फर्स्ट. आपको ब्रैकेट खोलना आता होगा, पता होगा कि जब पहले बाहर एक डिजिट होती है तो अंदर की दो डिजिट को हम कैसे करते हैं. सबसे पहले इस बाहर वाले डिजिट को हम पहले 100 से मल्टीप्लाई करेंगे और जो डिजिट जो सब्ट्रैक्शन का या प्लस का साइन होगा आपका अंदर, उसको बाहर वाले साइन से आप मल्टीप्लाई करेंगे. तो बाहर प्लस है, प्लस माइनस माइनस. तो मैं यहाँ लिख देती हूँ सिंपल, यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा 6500 और माइनस 654 को अगर आप माइनस 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा आपका 654. अब आप इसको सिंपल सब्ट्रैक्ट कर लीजिए, ठीक है. तो 10 में से 4 गए आपका आ जाएगा 6, यहाँ पे बचा आपका 9, 9 में से 5 गए 4, यहाँ पर आपका आ जाएगा 3, आपने कैरी ओवर किया, ठीक है. तो 13 में से आप 6 को माइनस कर देंगे, देन इट विल बिकम 7 एंड 4 एंड 6. तो आंसर आपका आ जाएगा यहाँ पे 6 4 7 4 6 इज द राइट आंसर. एंड सब्ट्रैक्शन इज फार बेटर देन ईजी, यू कैन से फार ईजी, मतलब इंस्टेड ऑफ मल्टीप्लीकेशन. सो इफ देयर इज अ बेसिकली आप कह सकते हैं कि 999 है, तो इट विल बेसिकली नियरेस्ट टू 1000. तो ईजिली आप इसको निकाल सकते हैं. तो आई होप आपको ये दोनों क्वेश्चन बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, तीनों जो केसेस हैं हमारे, क्योंकि 9 सीरीज पे मैंने पूरी वीडियो बनाई हुई है, आप चेकआउट कर सकते हो. आपको बहुत अच्छे तरीके से क्लियर होगा कि ये पार्ट किस तरीके से किए गए हैं, ठीक है. अब मैं आपको एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ बताना चाहती हूँ कि वैदिक मैथ्स के साथ साथ मैं अपनी इन 3-4 दिनों के बाद में अभी मैं आपके लिए 9 स्टैंडर्ड की जो मैथ्स है NCERT उसका फर्स्ट जो नंबर सिस्टम आपका चैप्टर है, मैं 9th क्लास की NCERT मैथ्स स्टार्ट कर रही हूँ, उसकी वीडियोस मैं स्टार्ट कर रही हूँ. आप उसको चेकआउट कर सकते हैं. अगर आपके नियर में कोई स्टूडेंट्स हैं और अगर आपको लगता है किसी को बहुत नीड है ट्यूशंस की या कोई नहीं ले पा रहा है, तो आपको इस चैनल पर 9th क्लास के जितनी भी मैथ्स के NCERT के क्वेश्चंस हैं उसके सारे सॉल्यूशंस विद फुल डिटेल आपको इस चैनल पर मिलेगी. मैं स्टार्ट कर रही हूँ, आप उसको चेकआउट करें. और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसको लाइक करें. देर इज़ एनी कन्फ्यूजन यू कैन राइट इन द कमेंट सेक्शन. एंड इफ यू लाइक, इफ यू वॉन्ट टू सी मोर एंड मोर एक्साइटिंग वीडियोज इन फ्यूचर, यू कैन सब्सक्राइब माई चैनल. सो टिल देन, बाय बाय एंड स्टे हेल्दी.